वालेकुम गाइस। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोगों में बिल्कुल ठीक। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। तो आज मैं बना रही हूँ जर्दा चावल। इसके लिए मैंने ये चावल ले लिए हैं, सुपर बनास्पति ये चावल हैं, और ये 1 किलो चावल मैंने ले लिया। अब इनको भिगो देते हैं। साथ मैंने ड्राई फ्रूट ले लिया, ये जर्दा कलर है। तो चलें जी अपनी वीडियो शुरू करते हैं। चावलों को हम भिगो के अच्छी तरह रख लेते हैं। साथ पतीले के अंदर पानी डाल के वो आप जो है पानी खुला डाल के आप जो है उसको गर्म कर लेते हैं अच्छी तरह। इसके अंदर पानी जो है हम डाल लेते हैं और खुला पानी डालेंगे। तो इसके अंदर अब हम जर्दा कलर जो है वो भी साथ डाल देते हैं भर के। साथ साथ बच्चे जो हैं वो शोर कर रहे हैं। खुला पानी डालेंगे ये। तो अब इसको मैं एक दफ़ा कवर करती हूँ। चलें जी, कलर मैंने ये इतना ले लिया, आधा चम्मच होगा तकरीबन। तो इसको देख लेते हैं, अगर कम हो तो और डाल लेंगे। इसको मैं पानी के अंदर मिक्स करके जो है हम इसके अंदर ऐड कर देते हैं। तो अब इसको उबाइल होने देते हैं। पानी जब उबाइल आ जाएगा तब हम इसके अंदर चावल ऐड कर देंगे। तो हमारा पानी जो है उसको उबाइल आ गया। तो अब इसके अंदर जो है हमने चावल हैं वो डाल देते हैं। बिस्मिल्लाह। ये पानी चावलों को निकाला नहीं सकता, चलें कोई बात नहीं। इस तरह से सारे चावल जो हैं हम इसके अंदर ऐड करते जाएंगे, डाल दो। ये सारे साफ करके डाल दो इसके। तो अब हम इसको तकरीबन 80% जो है चावल हम इसको बॉईल करेंगे। चलो पीछे साथ साथ हम इसको देखते रहेंगे। अब इसको हम ऊपर से कवर कर देते हैं। चलें जी गाइस, तो हमारे जो चावल हैं वो अच्छी तरह जो हैं उबाइल हो चुके हैं। ये आप देख सकते हैं, बहुत प्यारे जो हैं। ये इतने ही हमने इनको उबाइल करना है। तो अब हम इनको जो है मैंने साथ टोकरी रख ली है। तो इनको मैं पानी जो है इसका निकाल लेती हूँ। तो अब हमारी आती है चाशनी के बारे, तो वो भी मैं आपको पूरी वीडियो दिखाऊंगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया करें और मेरी वीडियो को पूरा देखा करें, फिर ही आपको रेसिपी की समझ आती है। आप लोग देखेंगे कि ये मैंने थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा डाला, इसके अंदर अच्छी जो है खुशबू आएगी। तो चाशनी में जो हम जब इसकी चाशनी बनाएंगे तो उसके अंदर हम इलायची छोटी डालेंगे, वो ऐड करेंगे। तो अब जो इनका पानी है वो मैं इनको निकाल लेती हूँ। कढ़ाई जो है खाली कर चुकी है। तो अब इसके अंदर हम घी डालते हैं। अब इसके अंदर मैं तकरीबन एक जो है ना ये इतना मैंने घी डाला है। आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा होगा, थोड़ा सा और डाल लेते हैं, कम लग रहा है। चलो, तो अब इसके अंदर जाएगी इलायची। दूध भी मुझे ले लो, वो छोटा जो है ना, हाँ ये नहीं बड़ा कप ले लो। इसके अंदर इलायची जाएगी। तो ये 1 कप जो है 2 कप हम ये जो है ना ये चीनी के इस्तेमाल करेंगे। ये बता डाल दो चीनी मुझे। चलें जी, वो जो है दूध, अब इसके अंदर हम पानी नहीं इस्तेमाल करेंगे, हम इसके अंदर इस्तेमाल करेंगे दूध। 1 किलो हमने चावल लिए थे, आधा किलो से थोड़ी सी ज़्यादा होगी चीनी। ये डाल दो। ये 2 कप मैंने जो है ना ये चीनी के इस्तेमाल किए हैं। इसमें 1 कप मैंने इसके अंदर दूध का इस्तेमाल किया है। बस अगर आपके पास मलाई है, तो मेरे पास आज पड़ी नहीं थी घर की मलाई, तो मैंने नहीं डाली। तो मलाई आप डाल दें इसमें, तो आप लोगों की अपनी मर्ज़ी होती है। तो अब हम इसको चाशनी जो है वो तैयार करते हैं। साथ जो मैंने चावल है वो निकाल लिए। चावल जो है माशाल्लाह ये देखिए हमारे इस तरह के हैं। तो अब चाशनी हमारी तैयार हो चुकी है। बहुत
जो चावल है ना, अच्छे वाले जो थी ना, वो मैंने इस्तेमाल की। चलें जी गाइस, तो चाशनी जो हमारी तैयार हो चुकी है, चलें डाल दें इसमें चावल। अब हम इसके अंदर डाल देते हैं, ठीक है। ओ गिर गया, उठा लो। अब इसको मैं अच्छी तरह जो है ना मिक्स कर लेती हूँ। चलें जी, चावल जो है मैंने अच्छी तरह मिक्स कर लिए हैं। साथ जो बादाम है मैंने वो भी बारीक बारीक इस तरह से काट लिए हैं। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट है आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। मेरे पास अभी ये बादाम और गिरी थी, तो बस मैं वही इस्तेमाल कर रही हूँ, इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। तो अब हम हल्के हल्के हाथों से एक दफ़ा और इसको जो है करेंगे। बस इसके बाद हम इसको 10 मिनट जो है दम पे लगा देते हैं। दम लगा के तो फिर आपको डिश में डाल के चेक करवाते हैं। तो एक अच्छी रेसिपी जो है हमारी तैयार हो चुकी है। बहुत मज़े का जो ज़र्दा है, बस मिनटों में ही तैयार हो जाए जी। तो हमारी फाइनल लुक जो है ज़र्दे की, वो देख सकते हैं आप लोग। एक एक दाना जो है हमारा चावल का बना है। बहुत अच्छा जो ज़र्दा है हमारा बन के तैयार हो चुका है। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अल्लाह हाफिज़।